दोस्तों क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और ठीक होंगे। आज मैं एक दफ़ा फिर आपकी नई मज़ेदार वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों आज गर्मी बहुत ज़्यादा है और ये हमारे पैर को क्या हुआ है, ये मेरे ख्याल से मोल्ड पे आया हुआ है, अपने बाल गिरा रहा है। ये पैर देखें, ये देखें, इसको पता नहीं क्या मसला हुआ है। इसका भी हम इलाज करवाएंगे। देखिए अभी नज़र नहीं आ रहा दोस्तों, लेकिन मैं दिखाऊंगा आपको। दोस्तों गर्मी बहुत ज़्यादा, जल्दी से सब में पानी चेंज करते हैं। और दोस्तों ये हमने डब का पेयर भी लगाना है आज एक, ताकि ब्रीडिंग स्टार्ट करें। अभी हम पहले यहाँ तो इसको लगा लेते हैं, फिर हम पानी चेंज करते हैं। पहले इसको हम लगा लेते हैं। हमने इसको इस केज में लगाना है दोस्तों। इस पेयर को हम बाहर निकालते हैं, पहले इस पेयर को हम शिफ्ट करते हैं, फिर उसको हम लगाते हैं। दोस्तों पेयरिंग कर दी है इनकी, एक पेयर की कर दी है पेयरिंग। बाकी इंशाल्लाह दोस्तों हम बहुत जल्द केजेस बनवाएंगे, उनमें फिर बाकियों की भी पेयरिंग करेंगे। इनकी भी माशाल्लाह दोस्तों पेयरिंग करेंगे हम बहुत जल्द ही। और यहाँ पे हमने जो वहाँ से पेयर निकाला था वो यहाँ पे छोड़ दिया है। और जल्दी से दोस्तों पानी चेंज करते हैं, फिर उनको सॉफ्ट फूड डालेंगे।
चेंज कर दिया मैंने। और देखें माशाल्लाह यहाँ पे रौनक लगी हुई है। दोस्तों अब दाना डालते हैं जल्दी से, इनका ख़त्म हुआ है और सॉफ्ट फ्रूट भी डालेंगे। और दोस्तों ये देखें माशाल्लाह गोल्डियन दाना चेंज कर दिया। बारी आती है सॉफ्ट फ्रूट की। इसको अब दोस्तों हम मिक्स कर लेंगे। अब दोस्तों सब में डाल देंगे बारी बारी। इनकी बारी आती है। इनके लिए कोई चीज़ नहीं है जिसमें डालें हम, तो इनको हम इनके दाने वाले डब्बे में डाल देंगे दोस्तों। दोस्तों इधर से बारिश शुरू होती है, इनको डालते जाएंगे। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह इन्होंने दूसरा अंडा भी दे दिया है। मैं दिखाता हूँ आपको जल्दी से। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह स्पेयर की बारी आती दोस्तों। इसमें ये जो बचा हुआ है दोस्तों ये हम गिरा देंगे, इसमें ताज़ा डालेंगे क्योंकि इसमें चिक्स हैं, इन्होंने उसको फीड करानी होती है पेरेंट्स ने, इसलिए इसमें ताज़ा डालेंगे। इसमें भी चेंज कर देंगे पहले क्योंकि ये काफ़ी पुराना हो चुका है और ये सख्त हो गया हुआ है। इसकी बारी आती है दोस्तों। इसकी बारी इसकी बारी आती है दोस्तों। इसको भी हम ज़्यादा डालेंगे दोस्तों क्योंकि इन्होंने अपने बच्चों को फीड करानी है।
अब आती है दोस्तों हमारी गोल्डियन की बारी। इनको भी हम डाल देते हैं। दोस्तों आज भी बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है, जल्दी से लेके जाके अब इनको नीचे कर देंगे। तो इंशाल्लाह आपको थोड़ी देर तक एक और सरप्राइज़ देंगे। हमने और बर्ड्स लाने हैं थोड़ी देर तक, वो भी आपको दिखाएंगे। फिर दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक लाजमी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी कर दीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह कल। अभी के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।